अस्सलामु अलैकुम। चन्योट 9 न्यूज़ से खबरें पेश कर रहे हैं। ताकतवर तूफान जनूबी मैक्सिको से टकराता है, बड़े रिजोर्ट्स को स्पेयर करता है। एक्apulco और पुएर्टो एस्कंडिडो के मशहूर साहली रिजोर्ट्स के दरमियान एक ताकतवर तूफान ने सुई को घेर लिया, जिससे ओहाका और ग्रेरो रियासतों के दरमियान सरहद के करीब साहिली पट्टी के एक बहुत कम आबादी वाले हिस्से में लैंडफॉल हुआ। इस निजाम ने शदीद बारिशें और तेज हवाएं लाईं, देही बरादरियों को फाड़ दिया और बड़े पैमाने पर बिजली की बंदिश और निशेबी इलाकों में सैलाब का बाइस बना। मकामी हुक्काम बशमूल गोरीरू इमरजेंसी रेस्पॉन्स यूनिट के लुइस अल्बर्टो क्रूज और ओक्साका की सिविल प्रोटेक्शन एजेंसी के अमारांता मारिनेट्स ने तस्दीक की कि जबकि शहरी मराकज बड़े पैमाने पर बच गए, दर्जनों छोटे साहली देहातों को काफी नुकसान पहुंचा। हंगामी टीमें जमीन पर मौजूद असरात का जायजा ले रही हैं और रिहायशियों को मोहतात रहने की ताकीद की जा रही है, क्योंकि अंदरून मुक बारिश जारी है। Bueno, el huracán Eric tocó tierra alrededor de entre las 5 y 6 de la mañana en Pinotepa Nacional, pero previo a ello hay afectaciones principalmente. Chiniat 9 News. Subscribe and share.